क्या तुमने कभी सोचा आखिर हमें हिचकियां आती क्यों है? कहीं कोई याद याद तो नहीं कर रहा? तो देखो, हमारे शरीर के अंदर कभी एक डायफ्राम होता है जो सांस लेने का काम करता है। अब जब तुम जल्दी जल्दी बोलते हो, बहुत हंसते हो या 10 दिन का खाना कभी एक साथ खा जाते हो, कभी जानवरों वाली हरकतें करते हो, तो इसी कंफ्यूजन में बेचारे हमारी डायफ्राम यही नहीं पता लगा पाते मैं सांस लूं ना लूं, लूं ना लूं, चलो ले ही लेता हूँ, चलो रहने देता हूँ। और डायफ्राम की लापरवाही के कारण हमें हिचकियां आती हैं, कोई याद नहीं कर रहा।